let us just discuss that how you can pass easily in mathematics. As we are in the special classes for how to easily pass out, in that first we discuss about mathematics. Now mathematics has two types, one is basic and standard. In basic, how is it easy to pass? In both the cases, we need to focus on the last two chapters, which are quite easy. Which are those two chapters? Last chapter is probability, chapter number 15. And last second chapter is statistics, right? What is the weightage of statistics? Basic math of numbers. Then this is 14 and this is 10. What about standard? What is the weightage? 6. What is the weightage of this statistic in chapter? 6. 6. Who are there in standard? You don't know. You are not knowing the weightage also. What is the weightage of this? 6. And what is the weightage of this? 4. In this way, if you will see that if you prepare these two chapters, then it is 24, and here you can say it is 10. Passing mark is 26, right? So here you are near about to pass, and in this also, if you will focus, then 10 mark is even more than 10% of the entire. Passing ke liye abhi kitne marks kam hai? 16. Except this, two things are going to be asked which are also important. That is, one is theorem, right? Theorem is generally asked from triangle chapter number 6. The weightage of that particular chapter is how much? 4 over here. And how much in standard? 6. Look at that, you don't have that. What is the weightage? 6. Sure. 6. Total is how much? 24 plus 4? 28. How much over here? 16. Here what is main part? That is theorem. So means the 4 mark will be asked from the theorem in basic mathematics. Here also one particular theorem will be asked, and which is of the 4 mark. Means 2 mark sum or the 1 mark question will be asked from this standard mathematics, in this, from this particular chapter. But in the case of basic mathematics, you need not to prepare anything else, because only theorem is of 4 mark, and 4 mark is the weightage of the entire chapter. It means from that it is very clear that from this chapter what will be asked in basic mathematics only theorem. So need not to prepare anything else. Other than that, one chapter is there, 11, which is that? Construction. What is the weightage over here? 4. Here? 6. How much? 4. 28 plus 4? 32. 32. Here? 28. Right? And this is also sure? Yes. Here also this is going to ask surely. Here also it is going to ask surely. How much is that? 20. Here it is 32. Rather than that, if you will focus on any one particular chapter, right? Say for example, I can say chapter number 5, arithmetic progression is also quite easy. Why is it easy? Because it is having mainly two type of formula, actually 3, but mainly two type of formula. One is to find out n number of terms, that is an, and another one is to find out sum total of n number of terms, means an and sn. These are the only two formula. So that chapter is also quite easy. I am talking about only easy chapter. When the formula is ready, you need to put the values and have to find out the answer. So that way we will see that arithmetic progression weightage over here is how much? Basic mathematics. Eight. Here? Four. If you will see here, it is 40. Here if you will see, then it is 20. Just focus how many chapters you have been prepared here, and what is the weightage you have gained. If you look at here, then 1 chapter, 2 chapter,
this is not the entire one. If you have prepared only theorem, then it is half of the chapter, almost. Right? Here we have done it. One more is 3. This is 4, and this is 4.5. Or even the standard mathematics consider it full, then it is 5. By doing only 5 chapters here, you got 40 marks. Means in basic mathematics, you got 50% mark. Out of 80, 40 means it is 50%. And here is also, if you will see that 24 is how much? So nearby passing. You know, 26 is a passing. So now whatever you have to prepare, what way you have to prepare, now there is not a time to prepare new things. But whatever you have learned and whatever chapter you find it easy, revise that. Like out of the 15 chapters, we have only discussed about 5 chapters, which has to be prepared very well. But rather than that, the other chapters are also there from which you can prepare little bit. As for example, if you are talking about a trigonometry, that trigonometry as a last exercise is quite difficult, as students are feeling, to prove that. Identities to be proved. But in the case, the first two exercises are quite easy. In one exercise, you have seen that only the table has to be prepared from sine, cos and all that, and you have to put the value and you can find out the answer. So 2 marks you can easily gain in that. So such kind of chapter, suppose you will focus for more 3 chapters, then it is easy to pass in all. Right? How many of you are failing maths? Okay. So you need not to prepare this. Okay? And first thing I would like to say that prepare for all the sums of exercise and short example. Don't focus anything else. And those chapters which are strong, do more practice of it. Because from those strong chapters, you need not to lose even a single mark. So mostly what we are discussing is, you need to prepare most of the things which are to be revised. Here we will discuss only how you can pass it easily. In that, as I told you, these chapters are there. The video of this chapter, all the sums I have prepared that I will share. So just go through it one by one. I have solved all, and we'll discuss little bit over here also by tomorrow. And one chapter is 14, statistics. In that, formulas are there. And on the basis of that formula only you need to prepare. Here, today we will discuss about the theorem. What theorem is? Theorem are not to make the ratta. It is to be understood. If you understand it, because sometimes it is happening that theorem is given in a form of statement. Suppose Pythagoras theorem has been asked, you know how to solve, or ratta marke gaye hon. Then you got to know that whatever triangle you have prepared, which is given in the textbook, but instead of that, they have changed the triangle. So at that time, students have not been able to write it because the theorem's triangle has been changed. So in that case, what do we do? You need to understand. Okay, so we'll see the theorems, how to understand and write easily. Okay, we'll see first theorem. Which is that first theorem is? Which is that? Repeating. Fundamental theorem of proportionality. Right? 6.1. It is also called as Thales theorem. Remember the name, fundamental theorem of proportionality. The statement would be given, or it would be given in a form of triangle, or it is given to be write the Thales theorem and prove it. So you need to write the statement of this theorem and you have to prove. Let us try to understand this theorem. If a line is drawn parallel to side of triangle to intersect the other two sides in distinct point, the other two sides are divided in the same ratio. What does it mean? One of the triangle is given as it is mentioned over here. I take the same triangle, then I will show you. If you will change the triangle T, then you can write ABC. One of the line I have drawn, say for example line L, as it said that if a line parallel to one side of triangle, you can
can see it is parallel to one side of triangle. Which side is this? BC. It is parallel to one side of the triangle and intersecting two other sides. This is one of the side and this is the another side. It intersecting to these two sides at a distinct point. One is at D and one is at D. Right? Then what we have to prove? Then we have to prove that the other two sides are divided in the same ratio. इसका जो रेशियो होगा वो इक्वल है. दिस इज व्हाट वी नीड टू क्लियर. स्टेटमेंट इज क्लियर बिकॉज व्हेन दे आर आस्किंग टू राइट द थ्योरम स्टेटमेंट ऑफ द थ्योरम यू हैव टू रिमेंबर दिस थ्योरम आल्सो. अ लाइन पैरेलल टू वन साइड ऑफ द ट्रायंगल एंड इट इंटरसेक्ट टू अदर साइड एट टू डिस्टिंक्ट पॉइंट. डिस्टिंक्ट क्यों? क्योंकि डी एंड ई इज नॉट सेम पॉइंट. हेंस इट इज रिटन डिस्टिंक्ट पॉइंट. डिफरेंट पॉइंट यू कैन राइट. देन the other two sides are also in the same ratio. This is what we want to prove. Now here we will see that what is actually they can give it in other way. Statement aisa bhi ho sakta hai ki triangle ABC is given. Line L is parallel to BC and intersecting other two sides at D and E. Then prove that AD upon DB is equal to AE upon AC. This is what we want to prove. This upon this is equal to this upon this. This we need to prove. Okay? Now let us start the proof. First of all, whatever we'll do, that only we'll write. Let us join BE and CD. BE and CD ko join karte hain. Join कर दिया. What we did, we have written join BE and CD. Have joined. Then what is the next step? Draw DM perpendicular to AC. DM means we are drawing the altitude. You know what is altitude? Altitude is the line segment which is drawn from the one vertex of the triangle to its opposite side at 90 degree. So here we have drawn it would make 90 degree over here. And similar way, what is that? DM and EN, whatever it is there, I am writing that on EN, or you can take it any other name also. So first step what we did, we have joined. Proof, this is the proof. What we did, first of all we have joined BE and CD. Okay? And then what next we did? We have drawn this perpendicular, so I can write it DM perpendicular to which side I have drawn? AE. And another thing that I have drawn EN perpendicular to what? AE. This is done. Now we know that what is the formula to find out the area of triangle? One half into base into altitude. The formula is also that which is Heron's formula. But usually what formula we are using when there is altitude and a base? It is one half into base into altitude. That way if we will go, then first of all this particular figure I will divide this way. See, इसको मैं इस तरीके से divide करूँगा समझने में आसानी होगी. A, D, E, N और यहाँ पर कौन सा पॉइंट है? B. क्या किया मैंने? यहाँ से ये पार्ट को पूरा अलग कर दिया एक साइड पर. ये साइड के ऊपर जो जो लाइन सेगमेंट जा रहा है जो जो है उसको मैंने अलग कर दिया. कौन सी साइड? ये साइड. दूसरी साइड को मैं अलग कर लेता हूँ. यहां से हमने ड्रॉ किया है M, this one and this one. Which point is that? Here it is C. C. So many triangles are looked over here. I have just separated both the figure. ये figure मैंने इधर की. यहाँ पे जो जो line जा रही है वो सबको अलग कर दिया और ये वाले side से जो जो जा रहा है उसको मैंने अलग कर दिया. ठीक है? Now we go for the area of the triangle. We know that area of triangle is
half into base into alve. That way, first of all, I will focus about the upper one, upper triangle. Which triangle is that? Triangle ABE. Area of triangle ADE is equal to what? 1/2 into base into altitude. Here you can see this is base and this is an altitude. So I will write it 1/2 into AD. Sorry. Base is AD. So I write it AD into what is the altitude? EN. Let me say this as equation number. First, I have taken the upper one. Now exactly look at the lower triangle to it, which has the same side. इसीलिए मैंने इसको अलग कर लिया. तो which triangle is forming over here? You can see this triangle is to be formed DBE. So I write it area of triangle DBE is equal to again 1/2 into base into altitude. But here in this case, standard 9 we have learned. What you may have not learned because of the COVID, it has been rejected. But the thing is that if the triangle is acute angle triangle, then altitude from the point will be inside the triangle. यहाँ से draw करेंगे तो altitude कहाँ आएगा? Inside. I am talking about acute angle. If it is a right angle triangle, as I said, what is the meaning of altitude? Vertex है opposite side 90 degree. यहाँ देखो ये vertex है opposite side 90 degree. यहाँ देखो तो vertex है opposite side 90 degree. यहाँ बन दिया. मतलब in acute angle triangle the altitude is inside the triangle. In right angle triangle the altitude is one side of the triangle. One is base and one is an altitude. And in the case of the obtuse triangle, this one, ये point से लेना है, तो कहीं भी draw करो, तो it will not make the 90 degree. In this case, it will be at the outside the triangle. यहाँ पे आप देखते हैं, चलो ये वाला triangle है, ये point से मुझे altitude draw करना है. This is obtuse angle. तो definitely यहाँ मैं draw नहीं कर सकता, यहाँ draw नहीं कर सकता, कहाँ जाएगा? In the exterior of the triangle. मतलब यहाँ पर altitude क्या होगा? EN. और base कौन सा होगा? तो base हमें ये triangle का सिर्फ यही लिखना है, extend करके नहीं लिखना. The triangle is this where the altitude is EN and base is DB. देखो. So I will write it that way. In triangle DBE 1/2 into चलो base कौन सा है? DB. So I write it here into DB into what is altitude? EN. This one, EN. Equation number 2. Now you can see equation number 1 and equation number 2, we need to divide. मैं shortcut मारता हूँ, तुम्हें exam में नहीं मारना. Divide equation number 1 and 2. Divide. आपको सीधा लिखना है नीचे. Divide equation 1 by equation 2 और फिर नीचे स्टेप लिखोगे मैंने जो किया. Now you will see here what is common. 1/2 1/2 cancel. ठीक है. EN EN is common cancel. Then what is remaining here? Area of triangle ADE upon area of triangle DBE is equal to AD upon AB. Equation number 1 and 2 done. So this is equation number 3. Okay. Now we will go for this particular figure of this side. Abhi yahan pe jaate hain. To ye wale triangle mein bhi wahi karenge jo humne isme kiya. First of all, what do we do? The upper one. Chalo ye wala triangle leta hu. Again I will say that area of triangle, fixed triangle is that ADE. Now I will take 1/2 into base. अभी मैं कौन सा बेस लूंगा? ये साइड पर. चलो तो ये साइड पर बेस कौन सा होगा? ए ई. और अल्टीट्यूड कौन सा होगा? डी एम. सो आई राइट इट ए ई इनटू डी एम. इक्वेशन नंबर 4.
इसके नीचे वाला ट्रायंगल लेता हूं, दिस वन, दिस आई एम टेकिंग हियर, दिस वन अगेन, हियर इट इज ऑब्ट्यूस, द ऑब्ट्यूट विल बी गोइंग आउटसाइड टू मेक द 90, मींस अगेन आई राइट इट डी सी ई, एरिया ऑफ ट्रायंगल डी सी ई इज इक्वल टू 1/2 इनटू व्हाट इज द बेस, ई सी into what is the altitude? Equation number 5. Again 4 and 5 को divide करते हैं. Shortcut. Done. 1/2 cancel. DM DM cancel. What is remaining? ABE upon DCE is equal to AE upon EC. Equation number 6. अभी देखो. ये भी आ गया, ये भी आ गया, बट इक्वल नहीं है, ओके? यहाँ तक का हमें आ गया। Now one of the theorem which you have learned in standard 9, maybe not, that said that if two triangles are there, which are lying between two parallel lines, दो parallel line के बीच में ऐसे दो triangle हो, कि जिनका base common, जैसे कि अगर मैं एक triangle ले लूँ A, B and C और दूसरा एक ट्रायंगल ले लो B, C and D, ये फॉर एग्जांपल, तो बोथ आर लाइन बिटवीन टू पैरेलल लाइन, दोनों दो पैरेलल लाइन के बीच में है और दोनों का एक बेस कॉमन है, BC इज कॉमन, नींद आ रही है क्या मुझे, क्या बेस DE BC इज अ कॉमन, ठीक है, तो बोथ दिस ट्रायंगल हैविंग अ कॉमन बेस एंड लाइन बिटवीन टू पैरेलल लाइन हैज द सेम एरिया, ओके, लुक एट हियर, यहां पे देखो ये और ये पैरेलल लाइन है, इसमें दो ट्रायंगल फॉर्म हो रहे हैं, एक ये वाला और एक ये वाला, हमने लिया मींस वन इज दिस ट्रायंगल एंड अनदर वन इज दिस ट्रायंगल, राइट, हियर यू कैन सी बोथ आर लाइन बिटवीन टू पैरेलल लाइंस and having same common base DE. देखो ये वाले ट्रायंगल में भी DE है और ये वाले ट्रायंगल में भी DE है, मतलब यहाँ पे अगर मैं बोलूँ तो ऐसा है DE और एक वाला है भी और एक वाला है C, right? Means in this case you can say that they both have the same area. अगर area same हो तो अभी हमें लिखना कुछ नहीं है, ये इसमें देखो तो ADE है अपर न्यूमरेटर में, यहाँ पे भी ए डी ही है, ये दोनों इक्वल है ऐसा हमने बता दिया, तो इसका मतलब अगर ये और ये भी कॉमन है तो ये और ये भी इक्वल होगा, सो यू नीड नॉट टू राइट एनीथिंग एल्स, बट यू कैन से दैट यू हैव टू राइट के एज पर द थ्योरम टू ट्राइंगल्स लाइन बिटवीन टू पैरेलल लाइन एंड हैविंग द सेम बेस हैव द सेम एरिया एंड बाय दैट वे फ्रॉम इक्वेशन नंबर 3 and 6 क्या लिखना है, 3 and 6 सी का राइट हैंड साइड ले लो, AD अपॉन DB इज इक्वल टू 6 का राइट हैंड साइड ले लो, AD अपॉन डन, इफ दे विल चेंज द टाइम, से फॉर एग्जांपल यहां पे ट्रायंगल हमने कर दिया PQ वाला, इज दैट सॉल्व इट नाउ, राइट, ओके, ओनली दिस मच आई हैव चेंज, दिस इज व्हाट वी हैव टू पुट इट, ये तो हमने किया था कि कनेक्ट दिस कनेक्ट दिस, तो पहला क्या होगा, हमें यहां पर क्या करना है, तो यहां पे ये बदल जाएगा, व्हाट इज टू प्रूव हियर, पीडी अपॉन डीक्यू इज इक्वल टू व्हाट इज दैट, यहां पे क्या है हमारा ई, ओके, वो तो डिस्टिंक्ट पॉइंट हमें दिया होगा, ठीक है, नहीं दिया तो हम कोई भी ले सकते, यहाँ पी और क्यू ए और बी कुछ दे दिया होगा, ठीक है, नहीं दिया तो हमने ई लिया, तो क्या होगा, पीई अपॉन हियर, फर्स्ट ऑफ ऑल पहला क्या लिखेंगे हम, जॉइंट क्यू ई एंड आर डी, सेकेंड पॉइंट ड्रॉ परपेंडिकुलर डीएम टू पीई एंड डीई टू पीडी, हमने यहाँ पे लिखा है वो, नाउ अगेन वी नीड टू गो फॉर द एरिया,
पहले हम ऊपर वाले में ट्राइंगल के एरिया लेते हैं तो पी डी ई यहाँ बदल जाएगा, पी डी ई वन हाफ इंटू बेस इंटू ऑल्टीट्यूड, यहाँ बेस कौन सा होगा इसमें ये और ये ऑल्टीट्यूड होगा, बेस इज पी ऑल्टीट्यूड इज ई। नीचे वाले ट्राइंगल में जाते हैं तो अगेन बेस इज दिस ऑल्टीट्यूड इज दिस, तो व्हाट इज बेस दिस टाइम डी क्यू इनटू व्हाट इज ऑल्टीट्यूड सेम डी एम, दोनों को डिवाइड करो ये कैंसिल, तो यहाँ क्या आएगा पी डी अपॉन डन। अभी ये वाला ट्राइंगल पर फोकस करते हैं ये साइड, तो पहला तो पी डी ई अगेन वन हाफ इंटू बेस, अभी यहाँ बेस कौन सा होगा पी ई और ऑल्टीट्यूड सेम है टी एम। नीचे वाला ट्राइंगल पर फोकस करते हैं कौन सा है डी आर ई, डी आर ई हमने यहाँ पर डी क्यू ई लिख दिया डी क्यू ई, ट्राइंगल बदलेगा सिर्फ क्यू बदलेगा, यहाँ पे ये वाला आपने साइड लिया तो यहाँ पे क्या होगा ई आर इज द बेस एंड ऑल्टीट्यूड इज डी एम, तो यहाँ लिखेंगे ई आर एंड डी एम, ये दोनों को कट करो तो यहाँ क्या है पी ई अपॉन ई आर, फिर का हमने जैसे लिखाते हैं टू लाइंस टू ट्राइंगल्स लाइन बिटवीन टू पैरेलल लाइंस एंड हैविंग अ कॉमन बेस हैव द सेम एरिया डन। मीन्स व्हाट यू हैव टू डू फर्स्ट, ये साइड को अलग कर दो ये साइड को अलग कर दो, जैसा मैंने बताया पहले ये साइड वाला सारा ले लो इक्वेशन 1, 2 एंड 3, ये साइड वाला ले लो इक्वेशन 1, 3, 4, 5 एंड 6 एंड देन फ्रॉम 3 एंड 6 बाय द स्टेटमेंट इट कैन बी अंडरस्टूड, ट्राई राइटिंग इट, लिखने की प्रैक्टिस करो ओके। Now we'll go for the Pythagoras theorem. आता है सबको? Clear है Pythagoras? Pythagoras theorem and converse of Pythagoras theorem, how can you identify? Tell me. What would be the statement of Pythagoras theorem and what would be the theorem of converse of Pythagoras? पाइथागोरस क्या बोलता है और कन्वर्स क्या बोलता है, हाउ कैन यू इलैबोरेट बोथ आर, ओके पाइथागोरस थ्योरम इज सेइंग दैट इन राइट एंगल ट्राइंगल square of the hypotenuse is equal to sum of the square of other two sides. This Pythagoras theorem we have used many a time. Isn't it? Okay. What does it mean? It says that this is a right angle triangle A, B, C. This is right angle. Then in right angle triangle, it is applicable for what? Right angle triangle. This is statement number one to be remembered. If the triangle is given and which is right angle, then square of the hypotenuse, this will be the hypotenuse, that is AC square is equal to sum of the square of other two sides, so other two sides is AB square plus AC square, okay, this is what we say Pythagoras theorem. Converse of Pythagoras mein right angle triangle naam kahin pe nahi hai. Converse of Pythagoras theorem, when you are going to write it at that time, there will be never written that right angle triangle that you have to prove. What do they say? कि किसी एक साइड का स्क्वायर बाकी के दो साइड के स्क्वायर के टोटल जितना हो तो ट्राइंगल राइट एंगल ट्राइंगल है, ऐसा हम प्रूव करें। पाइथागोरस थ्योरम में क्या दिया है, ट्राइंगल ऑलरेडी दे दिया है, कैसा है ट्राइंगल राइट एंगल और प्रूव ये करें।
यहाँ पर दिया यह होगा बट उसमें कहीं बोला नहीं होगा कि हाइपोटेन्यूज, क्यों नहीं बोला होगा? क्योंकि हाइपोटेन्यूज से कैसे पता चलेगा, राइट? मतलब वहां पे क्या होगा, एक साइड का स्क्वायर बाकी के दो साइड के स्क्वायर जितना हो, तो द ट्राइंगल इज अ राइट एंगल ट्राइंगल. लेट अस गो फॉर द पाइथागोरस थ्योरम. व्हाट डज द स्टेटमेंट ऑफ द पाइथागोरस थ्योरम? वी ऑल नो इन राइट एंगल ट्राइंगल स्क्वायर ऑफ द हाइपोटेन्यूज इज इक्वल टू द सम ऑफ द स्क्वायर ऑफ अदर टू साइड. वॉट एवर गिवन इन द टेक्स्ट बुक दैट ट्राइंगल ओनली आई एम टेकिंग एंड मेक इट ट्रू, देन to understand it you can prove it for any other triangle too. What we have given, triangle ABC in which angle B is the right angle, matlab yahan pe humne ye liya hai, isme figure aisi hai, not necessary aisi hi draw karo, main aise draw kar ABC, theek hai? But right angle is what, angle B. Triangle ABC is given, angle B is the right angle. We need to prove that square of the hypotenuse, इसमें ये right angle है, उसके opposite वाला hypotenuse होगा definitely. What we need to prove, that is square of the hypotenuse, AC square is equal to AB square plus BC square. This thing we need to चलो prove करना start करते. First of all, let us draw BD perpendicular to AC. This is a right angle triangle. इसमें already एक perpendicular तो है. From A and C, both are perpendicular. But if I wanted to draw from point B, तो I can draw it over here. So what do we do? That BD is perpendicular to AC. Then C plus. Sorry, AC. BD is perpendicular to AC. Okay. Now, theorem 6.7, ADE is similar to ABC. देखो, triangle ADE is similar to triangle ABC. Yes. ये कैसे होगा? This one. ADB is similar to ABC. ADB is similar to ABC. How is it? इसमें तो सीधा लिख दिया. कैसे? By some criteria. Which criteria is that? I'm talking about this ADB. मतलब upper वाला triangle और ये पूरे वाला triangle. दोनों में अगर देखें तो एक चीज common है. निकले? ये वाले ट्राइंगल में भी एंगल ए है और एबीसी में भी एंगल ए है. मींस वी कैन से दैट एंगल ए इज कॉन्ग्रुएंट टू एंगल बी. देन अनदर थिंग इज दैट इन दिस पर्टिकुलर ट्राइंगल दिस इज राइट एंगल व्हिच इज दैट ए डी बी. एंगल ए डी बी इज राइट एंगल व्हिच इज सिमिलर टू, इसमें कौन सा राइट एंगल है? ये वाला एंगल बी. सो आई कैन से एंगल ए बी एंगल एंगल क्राइटेरिया फॉर द सिमिलैरिटी है ना, एंगल एंगल नहीं है भाई. द एंगल एंगल क्राइटेरिया वी कैन से दैट ए के साथ के आएगा कॉरेस्पोंडेंस ए एंड ए, डी के साथ क्या आएगा 90 डिग्री में डी के साथ आएगा बी और रिमेनिंग वन विल बी कमिंग एज इट इज. इसमें बाकी क्या बचा? B. और इसमें बाकी क्या बचा? तो फॉर दिस सिमिलैरिटी बोथ आर द सिमिलर ट्राइंगल्स. ठीक है, ये पता होना चाहिए, सिर्फ थ्योरम लिख दिया इसके लिए नहीं. तो फॉर दिस सिमिलैरिटी बोथ द ट्राइंगल्स आर सिमिलर ट्राइंगल. अगर ऐसा है तो साइड्स आर इन प्रोपोर्शन, मतलब कि AD अपॉन AB इज इक्वल ए बी अपॉन ए सी. ये कैसे आया? वी नो दैट जब वो किसी क्राइटेरिया के लिए सेट हो रहे हैं, जैसे हमने अभी बताया फॉर विच कॉरेस्पॉन्डेंस
A D B is similar to A D C. इसका मतलब इसका और इसका correspondence है, इसका और इसका correspondence है, similar way इसका और इसका correspondence है. In that way we know that all these three angles, angle A and angle A are congruent, angle B and angle B are congruent, angle B and angle C are congruent. हमने जब सिमिलरिटी समझी थी तब देखा था कि सिक्स क्राइटेरियाज आर टू बी सॉरी फोर मेन क्राइटेरियाज आर टू बी फॉर क्वालिफाइड. ऑल थ्री एंगल मस्ट बी कॉन्ग्रुएंट एंड साइड्स आर इन प्रोपोर्शन. तो कौन सी साइड? पहले दो की साइड. तो आई कैन से एडी अपॉन एबी फर्स्ट टू इज इक्वल टू डीबी अपॉन बीसी इज इक्वल टू ये वाला एबी अपॉन AC. ये तीनों इक्वल होगी. वही हमने यहाँ लिखा है. देखो AD अपॉन AB इज इक्वल टू AB अपॉन AC क्योंकि इसकी जरूरत अभी हमें नहीं है. क्लियर? व्हाट डू वी रिटर्न फ्रॉम दिस सिमिलरिटी? वी कैन से दैट AD अपॉन AB इज इक्वल टू AB अपॉन AC. ये भी है बट उसका हम यूज नहीं कर रहे. ठीक है, क्यों नहीं कर रहे वो भी हम डिस्कस करेंगे क्योंकि उसकी अभी जरूरत नहीं है इसीलिए हम यूज उसको नहीं कर रहे. ओके, नाउ वी विल गो अहेड. तो इसके अकॉर्डिंगली अगर हम देखें तो देखो ये हमने लिख दिया इसके ऊपर से. तो इन दैट यू कैन सी व्हाट डू वी गेट ओवर हियर. ए बी ए बी कॉमन है एक साइड पे लेता हूं. देयरफॉर ए बी स्क्वायर इज इक्वल टू व्हाट इज रिमेनिंग ए डी इनटू इक्वेशन नंबर. सिमिलर वे दूसरे दो ट्राइंगल्स में ले रहा हूँ. ट्राइंगल बी डी सी इज सिमिलर टू ट्राइंगल ए बी सी. अभी कौन से वाला मैंने ट्राइंगल लिया? नीचे वाला. पहला ट्राइंगल मैंने ये वाला लिया और उसको मैंने सिमिलर दिखाया ये बड़े वाले ट्राइंगल के साथ. अभी कौन सा ट्राइंगल ले रहा हूँ? नीचे वाला और उसकी सिमिलरिटी दिखा रहा हूँ बड़े वाले ट्राइंगल के साथ. ठीक है, तो इसमें भी हम देखते हैं तो कैसे दोनों में सी कॉमन है. ए बी सी में भी सी कॉमन है और ये वाले ट्राइंगल में भी सी कॉमन है. मतलब सी इज सिमिलर टू सी. ये और ये कॉन्ग्रुएंट है और ये कॉन्ग्रुएंट है.
उसके अकॉर्डिंग अगेन आई राइट द रेशियो दैट BD अपॉन AB इज इक्वल टू DC अपॉन BC इज इक्वल टू BC अपॉन AC। इसमें सामने किसका काम नहीं है, जैसे हमारा फॉर्मूला हमें प्रूव क्या करना है AB स्क्वायर प्लस BC स्क्वायर, तो ये दोनों वैल्यूज आनी चाहिए। अगर यहाँ देखते तो आप उसमें वैल्यू नहीं थी, यहाँ पे भी देखते तो AB नहीं थी, इसके लिए मैंने वो उसको हटा दिया और रेशियो लिया DB DC अपॉन BC इज इक्वल टू BC अपॉन AC। ये रेशियो के ऊपर से देखो तो BC BC को साथ में ले लेता हूं, सो आई कैन से दैट BC स्क्वायर इज इक्वल टू व्हाट इज दैट AC इनटू From equation 1, I can write it AD into AC plus यहाँ पर हम चलो BC square की वैल्यू क्या है AC into BC, ठीक है? इसमें कुछ कॉमन दिख रहा है दोनों में AC, तो AC को बाहर ले लेते हैं। What is remaining over here? यहाँ से AC गया, ये dot मतलब क्या है cross, AC गया यहाँ से भी AC गया, तो बचा क्या AD प्लस डन। अभी यहाँ देखते हैं फिगर में एडी कहाँ पे है, ये वाला एडी दिस वन, डीसी कौन सा है ये वाला। अगर आप यहाँ पे देखो तो क्या है ए डैश डी डैश सी, ए और सी के बीच में डी आता है और ये दोनों का टोटल करो एडी प्लस डीसी तो क्या मिलता है पूरी ये साइड मिल गया राइट। AD और DC दोनों को अगर हम साथ में मिला दे तो क्या मिलेगी पूरी साइड मिलेगी, तो आई कैन से दैट AD + DC इज इक्वल टू व्हाट अगेन AC AC इनटू दिस एंटायर वन AC ब्रैकेट में लिखो या AD + DC इज इक्वल टू फ्रॉम फिगर। नाउ यू कैन सी AC इनटू AC इज इक्वल टू व्हाट AC स्क्वायर एज इट इज देन। चलो दूसरे किसी ट्राइंगल को लेके यही चीज समझने की ट्राई करते हैं। ओके दूसरे किसी ट्राइंगल को लेके मान लो कि हमारे पास है ट्राइंगल PQR क्योंकि एबीसी एबीसी के ऊपर ही हम लोग खेलते रहते हैं पाइथागोरस थ्योरम प्रूव करना है। तो सपोज Q इज राइट एंगल तो क्या होगा दिस इज हाइपोटेनस, सो आई कैन से वी नीड टू प्रूव दैट PR स्क्वायर इज इक्वल टू PQ स्क्वायर प्लस QR स्क्वायर। दिस इज टू प्रूव करने के लिए पहले हम क्या करते हैं, तो यहां से हम लोग 90 डिग्री पर ऐसा ड्रा करते हैं वर्टिकल एल से एनी एनी नेम आई कैन गिव इट PQR है ना QA ठीक है परपेंडिकुलर आई हैव ड्रॉ। पहले क्या करना है ये ऊपर वाला ट्रायंगल और ये पूरे वाला ट्रायंगल, जैसे मैंने बताया कि इसमें B कॉमन है T सिमिलर टू B सॉरी P इज सिमिलर टू T, ये ऊपर वाला ट्रायंगल का 90 डिग्री यहां बना रहा है मतलब ये ए आएगा और नीचे वाला ट्रायंगल में यहाँ 90 बन रहा है मतलब ये ए आएगा। ये क्यों लिख रहा हूँ
क्योंकि ये नहीं लिखते हैं तो आप लोग ट्राइंगल आगे पीछे लिख लेते और रेशियो बैठता ही नहीं, बिकॉज व्हेन यू आर राइटिंग ट्राइंगल यू कैन राइट एनीथिंग, PQAB लिख सकते हो, PAQ भी लिख सकते हो, QAP भी लिख सकते हो, उल्टा कर दिया QAP और यहाँ AB PQR हो गया, इसलिए मैं सिमिलरिटी की बात कर रहा हूँ। और सिमिलरिटी को कैसे पकड़ोगे, ऐसे रट्टा मार के नहीं, मैंने दिखा दिया कि PP दोनों में कॉमन है इसलिए PQ मैंने आमने सामने लिख दिया, इसमें QA90 है इसमें इसके लिए यहाँ मैंने ये लिख दिया और यहाँ Q90 है तो क्यों लिख दिया। अब ये वाले ट्राइंगल में बचा क्या, P आ गया, A आ गया, सो रिमेनिंग इज Q, और ये वाले ट्राइंगल में क्या बचा, P आ गया, Q आ गया, मतलब फॉर दिस ट्राइंगल बोथ आर सिमिलर, PAQ इज सिमिलर टू PQ। अभी हम रेशियो ले सकते हैं, चलो रेशियो कौन सा वाला होगा, PA अपॉन पहले दो PQ इज इक्वल टू AQ अपॉन QR इज इक्वल टू PQ अपॉन P। अभी कौन सा लेना है आप लोग देख सकते हो, यहाँ हमें चाहिए PQ स्क्वायर, तो दोनों में PQ PQ आता है वैसा देखते हैं, कहीं पे है ये रहा, दूसरा ये रहा, इसका मतलब इसकी जरूरत हमें नहीं, इसमें याद कुछ भी नहीं रखना पड़ा, ये भी नहीं कि किसकी जरूरत है, तो यू कैन फाइंड आउट किसकी जरूरत नहीं है। चलो यहाँ देखो तो PQ PQ एफर एक साइड में ले लेता हूँ, PQ स्क्वायर इज इक्वल टू दिस साइड ब्रिंगिंग एट दिस साइड PA into PR इक्वेशन नंबर। नीचे लेते हैं दूसरा वाला, ये वाला ट्रायंगल और उसके साथ ये बड़ा वाला ट्रायंगल, ये वाला ट्रायंगल में भी आर कॉमन है, ये वाले ट्रायंगल में भी आर कॉमन है आर आर, ये वाले ट्रायंगल में ए इज राइट एंगल, ये वाले ट्रायंगल में क्यू इज राइट एंगल क्यू। अब इसमें बचा क्या, ए आ गया आर आ गया मतलब इसमें बचा क्यू, और इसमें क्या बचा, क्यू आ गया आर आ गया मतलब बचा पी। देन नाउ यू कैन टेक द रेशियो, दिस टू ट्रायंगल्स आर सिमिलर, लिख देना वैसे आर ए क्यू सिमिलर टू आर यू बी, ब्रैकेट में लिख देना क्यों एज पर द थ्योरम। देन नाउ यू कैन सी आई टेक द रेशियो आर ए अपॉन आर क्यू इज इक्वल टू ए क्यू अपॉन क्यू क्यू इज इक्वल टू आर क्यू, आर क्यू मतलब क्यू आर, ये तो आपस उल्टा कर रहा है, ठीक है आर क्यू अपॉन, ठीक है इसमें से कौन से की जरूरत है, क्यू आर, क्यू आर मतलब आर क्यू, वापस कंफ्यूज मत होना कि क्यू आर कहाँ से आ गया, साइड कहीं से भी लिख सकते हैं, साइड लाइन सेगमेंट ए बी इज कॉल्ड एज अ लाइन सेगमेंट बी है आल्सो, इन दैट वे आई कैन से दैट कि यहां से लिखना हो तो ऐसे लिखते हैं, चलो पहले क्यू आर ही लिखते हैं, यहां पे अगर मैं ऐसे लिख ए आर अपॉन क्यू आर, फिर यहां देखो तो ए क्यू अपॉन क्यू पी, और यहाँ देखो तो क्यू आर अपॉन पी आर। अभी इसमें देखो किसकी जरूरत है, क्यू आर मतलब ये यहाँ क्यू आर है, यहाँ क्यू आर इसको हटा दो, इसमें क्यू आर नहीं आता, डन क्यू आर वाले को एक साइड पे ले लेते हैं, देयरफॉर क्यू आर स्क्वायर इज इक्वल टू ए आर इनटू डन इक्वेशन नंबर। डेटा लेते हैं, डेटा क्या सॉरी जो प्रूव करना है उसकी हम राइट हैंड साइड ले लेते हैं, पी क्यू स्क्वायर प्लस क्यू आर स्क्वायर, पुट द वैल्यू फ्रॉम इक्वेशन वन एंड टू, व्हाट इज इक्वेशन वन, पी ए इंटू पी आर, ठीक है प्लस यहाँ पर स्क्वायर मत कर देना वापस, यहाँ पूरे स्क्वायर की ही वैल्यू आई है, देखो इसकी पूरी वैल्यू आई है तो वापस स्क्वायर मत लिख देना गलती से, वहाँ PQ is this, PQ square is equal to this and QR square is equal to AR into PR. Is there anything common? Yes. PR, PR common. ले लो बाहर. PR अंदर बचा PA और plus AR. Now see, ये है PA और ये है AR. ठीक है? PA
plus AR is equal to, what do we get? Pura PR. PR. Hence we can say that PR into PR is equal to PR. So theorem should be done like this by just understanding. उसमें हमने बोला कि एक साइड पकड़ लो दूसरी साइड पकड़ लो. इसमें मैंने क्या बोला, ऊपर का ट्राइंगल ले लो और पूरा ट्राइंगल ले लो, नीचे का ट्राइंगल ले लो और पूरा ट्राइंगल ले लो, रेशियो लगा लो. कॉरेस्पॉन्डेंस भी मैंने बोला, कॉरेस्पॉन्डेंस यहाँ नहीं दिखाया बुक में, बट इफ यू राइट रॉन्ग कॉरेस्पॉन्डेंस तो आपका आंसर रॉन्ग डायरेक्शन में चला जाएगा. क्योंकि इसकी जगह सर सपोज मैं ऐसा कर दूँ, ट्राइंगल का नाम भी लिख सकते हैं ना, ट्राइंगल का नाम जैसे ट्राइंगल ए बी सी को मैं लिख सकता हूँ, बी सी ए भी लिख सकता हूँ, सी बी ए भी लिख सकता हूँ. सपोज मैंने यहाँ सी बी ए लिख दिया और दूसरी जगह पर मुझे पी क्यू आर लिखना था, उसकी जगह मैंने कर दिया क्यू पी आर. ट्राइंगल तो दोनों सेम ही है. जब हम सिमिलरिटी की बात करते हैं तो ट्राइंगल के नाम लिखते हैं, बट फॉर विच कॉरेस्पॉन्डेंस इज टू बी राइट इट क्लियरली. इसीलिए मैंने कॉरेस्पॉन्डेंस को पकड़ा. और जब कॉरेस्पॉन्डेंस लिखते हो तो आपका रेशियो परफेक्ट आता है. यहाँ मान लो कि यहाँ मैं रेशियो उल्टा कर देता, जैसे मैंने यहाँ के या एक ही जगह पर मैंने आगे क्यू ले लिया और यहाँ ए ले लिया, तो रेशियो उल्टा हो जाएगा और पूरा सम रॉन्ग हो जाएगा, पूरा थ्योरम रॉन्ग हो जाएगा. तो टेक दी रेशियो. अंडरस्टूड? फाइन. ट्राई टू अंडरस्टैंड दिस. पहले लिख के प्रैक्टिस करना, एक बार इसको लिखना और प्रैक्टिस करना, यू कैन सॉल्व इट. ओके, अनदर वन. अभी दो थियरम हो गए तो थोड़ा माइंड हैवी हो गया होगा, दो थियरम देख के तीसरा वापस अंदर नहीं जाएगा, बट एटलीस्ट डू द प्रैक्टिस ऑफ दिस टू. अभी प्रोबेबिलिटी के अंदर जो एक कार्ड टाइप के जो सम्स है वो मैं आपको दिखाता हूँ. प्रोबेबिलिटी में देयर आर डिफरेंट टाइप ऑफ सम्स, जिसमें एक आता है कॉइन वाला, एक आता है डाइस वाला, एक आता है कार्ड वाला, एक अलग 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 कलरिंग बॉल वाला. कंफ्यूजन ज्यादा से ज्यादा जो होता है वो किसमें होता है? कार्ड्स में होता है. तो ट्राई टू अंडरस्टैंड अबाउट द कार्ड्स, लेट अस ट्राई टू अंडरस्टैंड अबाउट द कार्ड्स एंड इट्स प्रोबेबिलिटीज. चलो पहले तो समझते हैं कि कार्ड कितने टाइप्स के होते हैं. तो कार्ड मेनली दो कलर में होते हैं, कलर ऑफ द कार्ड ब्लैक एंड रेड. कौन से कलर होते हैं? रेड एंड ब्लैक. ठीक है, अभी रेड के अंदर भी दो टाइप्स होते हैं. पहले तो हम शेप की बात कर रहे हैं, तो कौन से शेप्स होते हैं? तो पहले हम बात कर रहे हैं रेड की, तो रेड में कौन सा शेप आता है? एक आता है हार्ट, कौन से शेप्स आते हैं? रेड और दूसरा जैसा आता है. ठीक है, ये है रेड, ये है रेड, ये है ब्लैक. अभी हर एक के अंदर क्या होता है? स्टार्ट फ्रॉम एस ए, फिर आता है 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 और 3 स्पेशल कार्ड आते हैं जैक, क्वीन एंड एट. ठीक है, थोड़ा शॉर्ट में लिखता हूँ, 1, 2, up to 10 और फिर आता है जेड, क्वीन एंड किंग. सिमिलर थिंग इज देयर इन डायमंड आल्सो, 10 जेड क्वीन किंग. ये कलर में भी हियर आल्सो यू विल सी द सेम विल कम. क्या? हाँ, यहाँ वन कलर से आएगा. हाँ बोल रहे ए ए आ गया तो वन आएगा वापस, तो हाँ 2 3 4
5 up to 10, jack, queen, king. 2, 3, 10, jack, queen, king. Same. और यहाँ पे भी डन। ना कोई भी सम में सॉल्व कर रहे हैं वो बोले कितना भी, तो पहले अगर हम देख ले तो इसमें कितने कार्ड्स हैं टोटल 13 ओवर हियर, व्हिच इज ए कार्ड व्हिच इज ऑफ रेड कलर, इसमें कितने हैं 13, मतलब टोटल रेड मिला के कितने हो गए 13। सिमिलर वे इसके हैं 13 और इसके भी हैं 13, मतलब ये दोनों को मिला के टोटल कितने हुए ब्लैक 26 पर 26 टोटल कार्ड्स आर 50। अभी आपको जो भी पूछा गया हो यू नीड टू राइट दिस एट द रफ पेज एंड देन यू विल हैव टू फाइंड आउट, जैसे कि फाइंड आउट द प्रोबेबिलिटी टू गेट द क्वीन ऑफ रेड कलर। अभी देखो तो क्वीन कितनी है टोटल, हमें कौन से कलर की क्वीन चाहिए रेड, तो रेड कलर की क्वीन कौन सी होगी, तो यहाँ होगी और यहाँ होगी राइट। प्रोबेबिलिटी ऑफ गेटिंग दिस टू क्वींस इज टू, एक यहाँ से निकल सकती है एक यहाँ से निकल सकती है, टोटल कार्ड्स कितने हैं 52, तो व्हाट वुड बी द आंसर इन दैट केस 2/52 मतलब 1/26। क्लियर। अभी उसकी जगह ऐसा बोला ओके टू गेट द प्रोबेबिलिटी टू गेट द क्वीन, तो टोटल क्वीन कितनी है, यहाँ है यहाँ है 4/50, कितना होगा 4/50 टू इक्वल टू 1/30। ओके नाउ इफ दे सेड दैट द प्रोबेबिलिटी टू गेट द जैक एंड क्वीन, तो टोटल जैक कितना है टोटल 4, क्वीन कितनी है 4, मतलब 4 + 4 = 8/50। ऐसा बोला ओके जैक एंड क्वीन ऑफ ब्लैक कलर, तो 4/50। समझ में आ रहा है क्या करना है। नाउ वी विल गो फॉर द सम्स व्हिच आर गिवन इन द टेक्स्ट बुक एंड वी विल ट्राई टू फाइंड आउट। कार्ड वाला सम कहां पे है 14। One card is drawn from well-shuffled deck of 52 cards. Find the probability getting a king of red color. देखो अभी मैंने बताया ये वर्क रफ वर्क कर लो तो आपका आधा काम ही जी हो जाए, ठीक है। चलो यहाँ पे ढूंढते हैं क्या बोला इन्होंने king of red color, total probability, probability का formula क्या है, बोल से probability of an event is equal to yes favorable outcome upon total number of outcome. Pardon? Total number of favorable outcome upon total number of possible outcome. Okay. Number of favorable outcome divided by total number of outcomes. ठीक है? Total number of outcomes card की गेम जहाँ पे आती है तो उसमें कितना होगा? 52. हमें कौन सा लेना है? King. बट विच कलर रेड, तो रेड में किंग कितना है देख सकते हो आप, यहाँ पे यहाँ है और यहाँ है, रेड खत्म बाकी तो ब्लैक में है, मतलब आंसर क्या आएगा 2/52 = 1/20। दूसरा देखते हैं अब फेस कार्ड। अभी फेस कार्ड का मतलब क्या है, जहाँ पे फेस ड्रॉ किया गया, ठीक है, तो जैक में फेस होता है, क्वीन में फेस होता है, किंग में फेस होता है, मतलब ये सारे के सारे रेड कलर में फेस कार्ड है और ये सारे के सारे ब्लैक कलर में फेस कार्ड है, तो काउंट कर लो कितने हुए, इसमें 6 और उसमें 6, टोटल मतलब 12/50 बाकी का आता है। देन आगे देखते हैं अ रेड फेस कार्ड 6/52 अ रेड फेस कार्ड। ओके फेस कार्ड कितने हैं टोटल 12, हमने देखा उसमें से रेड कलर के कौन से हैं, तो जैक जैक दोनों आएगा क्वीन क्वीन एंड किंग, मतलब 6/50। फिर द जैक ऑफ हार्ट्स
पहले हार्ट में जाओ तो उसमें जेक फाइट करो ओनली वन जेक ऑफ हार्ट मतलब 1/50 आगे स्पीड स्पीड मींस व्हाट इक्का 13/50 है ना के एस सॉरी इक्का तो एस होता है स्पीड का कौन से होते हैं दिस वन कितने टोटल कार्ड्स हैं 30 राइट एंड टोटल आउटकम्स आर 52 मतलब इट इज 13/50 देन अगेन क्वीन ऑफ डायमंड्स डायमंड में जाओ क्वीन फाइंड करो 1/50 आगे है उसके नेक्स्ट वाला भी वही है पर उसमें स्पेसिफिक कार्ड भी है और कोई है ऐसा ऑल दिस सॉल्ड सम्स आई विल सेंड इट टू यू द एंटायर लिंक एटलीस्ट जिसको मैथ्स में प्रॉब्लम है ये पूरे देख ले व्हिच आई हैव डन इट इन द क्लास इटसेल्फ लास्ट टाइम इन द रेमेडियल क्लासेस तो वो एटलीस्ट आप एक बार काउंट करके कैलकुलेट करके देख लें ठीक है तो एटलीस्ट यू विल गेट द टोटल नंबर ऑफ मार्क्स और टोटल नंबर ऑफ वेटेज वॉट एवर फॉर दिस पर्टिकुलर चैप्टर जो स्टैंडर्ड मैथ्स में है 4 मार्क्स और बेसिक मैथ्स के अंदर है 10 मार्क्स एक भी सम इसमें से मिस आउट नहीं होना चाहिए एक्सरसाइज एंड एग्जाम्पल सॉल्व कर लो ऑलमोस्ट दोनों मैथ्स के अंदर बेसिक मैथ्स में ऑलमोस्ट 60-70 मार्क्स का डायरेक्ट टेक्स्ट बुक में से आता है और स्टैंडर्ड मैथ्स के अंदर भी ऑलमोस्ट 40-45 मार्क्स का सीधा टेक्स्ट बुक के सम्स ही आता है सो नीड नॉट टू वरी अबाउट इट तो एटलीस्ट वेन एवर यू आर प्रिपेयरिंग टू प्रिपेयर द एक्सरसाइज सम्स एंड सॉल्व एग्जाम विच विल बी बेनिफिशियल टू क्लियर है और एक चीज़ है मैंने बताया था कि ट्रिगोनोमेट्री में टेबल आता है राइट ट्रिगोनोमेट्री में टेबल तो टेबल कैसे बनाते हैं पता टेबल वाले सम जो है वो बहुत ही ईजी है सीधे हम टेबल के अंदर वैल्यू रख देंगे एंड टू फाइंड आउट द आंसर हाउ टू प्रिपेयर द टेबल दैट टेक्निक आई विल शो यू टेबल कैसे बनाना है उसकी मैं टेक्निक आपको बताता हूँ ठीक है चलो जैसे कौन से रेशियोज हमें यहाँ पे पता है जो हम लेते हैं कौन सा होता है 0 डिग्री 30 डिग्री 45 60 एंड 9 दीज आर द थिंग्स दैट वी नीड टू प्रिपेयर ठीक है तो हम यहाँ मैं लिख देता हूँ 0 डिग्री 30 डिग्री 45 डिग्री 60 डिग्री एंड 9 यहाँ पे हम जो वैल्यूज लेते हैं वो किस चीज की लेते हैं साइन थीटा थीटा मतलब एंगल राइट फिर लेते हैं हम लोग कॉस थीटा फिर लेते हैं टैन थीटा फिर लेते हैं कॉसेक थीटा एंड वी आर टेकिंग इट सेक थीटा और अल्टीमेटली ठीक है ये सब क्यों करा रहा हूँ क्योंकि इसमें से 2 मार्क का सम आता है और सीधी वैल्यू रख के ओनली एलसीएम एलसीएम करके आप लोग सीधा 2 मार्क ले सकते पहले जाके आप लोग रफ पेज के ऊपर ये टेबल बना बट टेबल भी रट्टा मारते हैं तो फिर प्रॉब्लम होता है इसीलिए मैं आपको टेक्निक देता हूँ फर्स्ट ऑफ ऑल हमें क्या करना है तो पहले करो 0 ऑप्शन ठीक है
यहाँ दिखाता बाद में यहाँ रखते हैं जीरो अपॉन ओके चलो जीरो अपॉन फोर करेंगे तो क्या होगा किसी भी चीज को जीरो से डिवाइड नहीं कर सकते बट जीरो को किसी भी चीज से डिवाइड कर तो आंसर क्या आता है जीरो मतलब साइन जीरो की वैल्यू क्या है मैंने पहले क्या किया जीरो अपॉन फोर इज इक्वल टू जीरो फिर यहाँ क्या करूंगा ये अंडर रूट जीरो ठीक है अंडर रूट ऑफ जीरो अपॉन फोर इज इक्वल टू जीरो का अंडर रूट निकालो कभी जीरो इसके बाद में मैं आगे बढ़ता हूँ जीरो को एक बड़ा दूंगा वन अपॉन फोर ठीक है तो क्या होगा अंडर रूट ऑफ वन इज इक्वल टू वॉट वन अंडर रूट ऑफ टू इज इक्वल टू वॉट टू तो क्या मिला यहाँ क्या करता हूँ वन की जगह पे और आगे बढ़ता हूँ यहाँ पे लेता हूँ टू टू अपॉन फोर इज फिक्स ठीक है तो यहाँ देखो रूट टू का कुछ आंसर नहीं निकलता मतलब रूट टू भी रिमेन एज इट इज फोर का अंडर रूट कितना निकलता है टू ठीक है ना रूट टू का अंडर रूट कुछ नहीं निकलता या तो सिंपल कर लो कि यहाँ पे कटआउट कर दो कंफ्यूजन हो तो ज्यादा कंफ्यूजन की जरूरत नहीं क्या हुआ 2 अपॉन 4 इज इक्वल टू अंडर रूट ऑफ 1 अपॉन 2 बराबर 1 का अंडर रूट होता है 1 और 2 का अंडर रूट नहीं निकलता है मतलब वो आएगा अंडर रूट ऑफ 2 मतलब यहां होगा 1 अपॉन अंडर रूट ऑफ ओके 0 हो गया 1 हो गया 2 हो गया 3 अपॉन अंडर रूट ऑफ 3 निकलता है अंडर रूट नहीं मतलब रूट 3 और 4 का अंडर रूट कितना है 2 मतलब 2 विल बी कमिंग आउट तो ये होगा अंडर रूट ऑफ 3 बाय देन अभी बचा क्या 4 अंडर रूट ऑफ 4 अपॉन 4 4 अपॉन 4 इज इक्वल टू 1 अंडर रूट ऑफ 1 इज इक्वल टू 1 ओके कुछ याद रखना पड़ा कुछ नहीं क्या किया हमने अंडर रूट ऑफ 0 अपॉन 4 अंडर रूट ऑफ 1 अपॉन 4 अंडर रूट ऑफ 2 अपॉन 4 अंडर रूट ऑफ 3 अपॉन 4 एंड अंडर रूट ऑफ 4 अपॉन 4 सारे वैल्यूज हमारे पास नाउ आगे बढ़ते पहली लाइन आ गई अभी क्या करना है सेकंड लाइन लेने के लिए हम लोग जो भी रेशियो हमने लिया है उसको उल्टा लिखते हैं साइन का आ गया नाउ आई एम गोइंग फॉर द कॉस तो कॉस में क्या करूंगा यहां पहले में जो लिखा है वो लिखूंगा लास्ट में सेकंड में है वो सेकंड लास्ट में तो ये वाला है 1.2 1.2 थर्ड वाला तो थर्ड के सामने ही आ गया मतलब 1/1 अंडर रूट ऑफ 2 फोर्थ वाले को ऊपर ले जाता हूं लास्ट फोर्थ में तो 3/2 और यहां पे क्या था हमारा 1 तो उसको ले लेते हैं पहले क्या किया अंडर रूट ऑफ 0 अपॉन 4 अंडर रूट ऑफ 1 अपॉन 4 अंडर रूट ऑफ 2 अपॉन 4 अंडर रूट ऑफ 3 अपॉन 4 एंड अंडर रूट ऑफ 4 अपॉन 4 उसके बाद में क्या किया ये लाइन पूर्ति कर जो यहां से स्टार्ट हो रही थी यहां से स्टार्ट की ये यहां लिख दिया ये यहां लिख दिया ये यहां लिख दिया इसको यहां और इसको यहां डन अभी 10 10 के लिए क्या करना है तो tan थीटा इज इक्वल टू द sin अपॉन cos साइन अपॉन कॉस तो वो दोनों को डिवाइड करना है जैसे कि 0 डिवाइडेड बाय 1 0 0 को किसी से भी डिवाइड करो आंसर मिलता है जैसे इसमें भी 0 ये दोनों का डिवीजन करता हूं 1 अपॉन 2 अपॉन रूट 3 बाय 2 ठीक है पहले अगर देखो तो ये है डिनोमिनेटर और ये डिनोमिनेटर का डिनोमिनेटर दिस इज द डिनोमिनेटर डिनोमिनेटर ठीक है तो ये कहाँ जाएगा न्यूमरेटर डिनोमिनेटर डिनोमिनेटर विल गो इन न्यूमरेटर मतलब कि इन शॉर्ट टू और टू कैंसिल हो सकते हैं इसको अगर लिखते हैं तो ऐसा होगा 1/2 डिवाइडेड बाय रूट 3/2 डिनोमिनेटर डिनोमिनेटर विल गो इन न्यूमरेटर और यहाँ से यहाँ पे तक मतलब इसमें होगा 1/2 अपॉन 2 इंटू रूट 3 टू टू कैंसल व्हाट इज रिमेनिंग 1/1 लिखते हैं हमने 1/3 ओके यहाँ देखो तो ये और ये सेम है दोनों को डिवाइड करोगे तो आंसर क्या आएगा 1
इसमें दिमाग लगाने जैसा है ही नहीं, ऊपर ले जाओ नीचे ले जाओ सेम है। 5 by 5 is 1, 5 divided by 5 is 1, तो कपल ऑफ पॉइंट और टू कपल वन का इक्वल टू सेम हियर रूट 3 by 2 अपॉन 1 अपॉन 2, जैसे मैंने बोला इसको ऊपर ले लो इसको यहां ले लो रूट 3 इनटू 2 और यहां पे क्या था 2 3 by 2 and 1 upon 2 मतलब denominator denominator will go in numerator, ये इसके बाद ही पता लगेगा क्योंकि क्या है what is remaining then and the last one क्या है last में 1 upon 0 1 upon 0, 0 से पहले division possible नहीं होता, अगर division करने जाओ तो infinite answer मिलता है, इनफाइनाइट मतलब अनडेफिनेट, इसीलिए हम उसको डिफाइन नहीं कर सकते, इसीलिए उसको लिख दिया अनडिफाइंड। अभी कॉट जब लिखना है तो टेन को उल्टा, जैसे यहाँ पे क्या इसको उल्टा दो मतलब इसको यहाँ ले लो अनडिफाइंड, इसको यहाँ पे उठा के ले लो रूट थ्री, इसको यहाँ पे ले लो वन, इसको यहाँ पे ले लो वन अपॉन रूट थ्री, इसको यहाँ पे ले लो Clear? अभी बचा ये दो। कोसेक का मतलब क्या होता है? तो रिवर्स टू साइन। साइन थीटा इज इक्वल टू वन अपॉन कोसेक थीटा। देयरफॉर कोसेक थीटा इज इक्वल टू वन अपॉन साइन थीटा। तो साइन थीटा की जो वैल्यू है उसको वन के डिनोमिनेटर में लेके जाओ आंसर मिल जाए। साइन की वैल्यू पहले मिल रही है जीरो, इसको 1 के डिनोमिनेटर में ले जाओ 1 अपॉन sin थीटा 1 अपॉन 0 नॉट पॉसिबल, मतलब क्या आएगा अनडिफाइंड, यहां पे आएगा अनडिफाइंड। यहां देखते हैं इसको उल्टा करना है, 1 अपॉन 2 को उल्टा करो, उल्टा 1 अपॉन 1 अपॉन रूट 2 है ना, sin थीटा यहां है डिनोमिनेटर, डिनोमिनेटर इज न्यूमरेटर, मतलब यहां आंसर क्या आएगा उल्टा दो तो ये ऊपर चला जाएगा। यहां देखते हैं 1 upon under root of 2 again उल्टा कर दो, यहां देखते हैं तो ये 2 ऊपर जाएगा ये नीचे आएगा 2 upon root 3 and 1 upon 0 sorry 1 upon 1 is equal to 1 बराबर आ रहा है ना आंसर, यार ज्यादा दिमाग लगाना नहीं है, मैंने ऐसे बोला ओपी मत करो सीधा उल्टा करते ले, 0 का उल्टा 0 डिवाइडेड 1 ऑफ डिवाइडेड बाय 0 मतलब अनडिफाइंड, इसको उल्टा कर दो सर पैर उल्टे कर दो शीर्षासन कराओ तो ये ऊपर ये नीचे 2 अपॉन 1 इज इक्वल टू 2, इसको उल्टा कर दो रूट 2 अपॉन 1 इज इक्वल टू रूट 2, इसको उल्टा कर दो 2 ऊपर और रूट 3 नीचे और 1 को कितना भी उल्टा करो 1 ही रहेगा, ये आ गया। फिर ये लाइन लिखने टाइम पे इसको उल्टा दो यहां से यहां आप इसमें से कोई भी वैल्यू रख के फाइंड कर सकते हो, फिर से एक बार रिवाइज कर लेते हैं। पहले क्या किया ये लाइन लिखने के लिए, व्हाट आई डिड अंडर रूट ऑफ 0 अपॉन 4 पहला आ गया, अंडर रूट ऑफ 1 अपॉन 4 दूसरा, अंडर रूट ऑफ 2 अपॉन 4 तीसरा, अंडर रूट ऑफ 3 अपॉन 4 ये और अंडर रूट ऑफ 4 अपॉन 4 इज दिस, फिर इसको यहां ये वाला यहां ये वाला यहां ये वाला कर ये यहां ये यहां ये यहां ये यहां इसको यहां और इसको यहां, फिर ये दोनों का रेशियो ले लिया दिस अपॉन दिस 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 अपॉन दिस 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 अपॉन दिस दिस, इसको 10 आया उसको यहां मैं कॉट पे करने के लिए उल्टा कर दिया और इसको शीर्षासन कराया तो कॉस मिल, और कॉस मिलने के बाद वापस ऐसे ऐसे ले देन आपको बाद में इसके बाद में कुछ भी सम पूछा जाए कि फाइंड आउट साइन थीटा, जैसे कि
सम कैसे आते हैं यू नो देख सकते हो एक्सरसाइज में। जैसे हम एक सम देखते हैं 2, 10, 13 degree upon 1 plus 10, 30 degree ठीक है 2, 10, 30 degree चलो वैल्यू देखते हैं 2 into 10, 30 और 10 में देखो 30 की वैल्यू 30 की कितनी है 1 upon √3 क्वेश्चन इज क्लियर Which one? मैं एक्सरसाइज 8.2 का सेकंड क्वेश्चन का फर्स्ट सम कर रहा हूं यहां पे 10 square 30 ओके सो आई पुट दिस वैल्यू 2 into 10 30 1 upon √3 अपॉन 1 plus 10 square 30 चलो 10, 30 सेम 1 upon √3 बट इसका क्या करना है यहाँ देखते हैं क्या आएगा 2 into 2 upon √3 अपॉन नीचे पहले देखो तो 1 plus 1 का स्क्वायर हो जाएगा 1 और √3 का स्क्वायर हो जाएगा 3 इसका एलसीएम लेना पड़ेगा पहले डिनोमिनेटर के अंदर इसको ऐसे ही रखते हैं इसका एलसीएम लेते हैं 3 इनटू द एलसीएम 3 1 3 प्लस 1 upon 3 मतलब 4/3 इक्वल 4/3 जैसे मैंने बताया डिनोमिनेटर में गोइंग न्यूमरेटर ये चला जाएगा न्यूमरेटर में और ये चला जाएगा डिनोमिनेटर तो ये अंक क्या आया 2 into 3 जो ऊपर गया अपॉन रूट 3 into 4 कट करते हैं 2 अंदर 2 मतलब यहाँ बाकी रहा 2 यहाँ देखो तो √3 और यहाँ है 3 3 का मतलब क्या है √3 into √3 = 3 एक एक √3 कैंसिल हो जाएगा तो आंसर आएगा √3/2 इन्होंने पूछा है ऑप्शंस में कि √3/2 वैल्यू किसकी है तो यहाँ देख सकते हो √3/2 इज इक्वल टू वैल्यू ऑफ cos 30 बराबर है और किसमें आ जाती है वैल्यू sin 60 की होती है और किसी में नहीं तो इसमें से जो ऑप्शन दिया वो करेक्ट गॉट इट सो दिस काइंड ऑफ सम्स आर क्वाइट इजी व्हिच कैन बी सॉल्व ओनली बाय फाइंडिंग ऑफ द एलसीएम आई होप यू विल डील टू दिस काइंड ऑफ सम्स And hence I have shown how to make the technique. Clear? Today I will send you that link also. At least go for that probability. Standard हो या basic हो probability में एक भी mark ना जाए ऐसी पूरी मेहनत करना. Either it is weightage of 4 mark or it is weightage of 10. And similar way statistic के अंदर only 3 types of formulas are there: mean, median and mode. ठीक है उसके भी वीडियो आई थिंक आई हैव प्रिपेयर्ड लास्ट टाइम व्हेन आई टेक द रिमेडियल क्लासेस सो व्हाटएवर इट इज आई विल शेयर बट एट लीस्ट लुक दोस वीडियोस प्रिपेयर इट वेल साथ में करते जाओ दो चैप्टर्स अच्छे से हो गए तो एट लीस्ट यू विल बी नियर बाय पासिंग इन बेसिक मैथमेटिक्स आल्सो स्टैंडर्ड के अंदर 10 मार्क्स 10 मार्क्स मींस मोर देन 10% 80 का 10% होता है 8 फिर हमारे थियरम्स तो है ही कंस्ट्रक्शन है ही कंस्ट्रक्शन वीडियो आल्सो अभी तक नहीं आते हो तो दोज आल्सो आई हैव प्रिपेयर्ड आई थिंक हम मैंने लागे शेयर लिंक भी शेयर की बराबर वो साथ में करते जाओ कंस्ट्रक्शन तो भी हो जाएगा कंस्ट्रक्शन इज सच अ थिंग के विच यू कैन डू इट एट योर ओन अंडर पहले ये ड्रॉ करो तो ड्रॉ किया वीडियो पॉज कर दो फिर क्या ड्रॉ किया वो देख लो पॉज करके वापस ड्रॉ कर लो वापस करो दो बार देख के करो तीसरी बार खुद बखुद हो जाएगा सो दिस वे यू कैन प्रिपेयर वेल एंड इट इज वेरी डिफिकल्ट टू फेल इन मैथमेटिक्स वेदर इट इज स्टैंडर्ड और बेसिक बट द थिंग इज टू डू द स्मार्टली हार्ड वर्क
hard work is also not required. Only smart work is also not required, but at this particular time you need smartly. And I am sure that you can be able to. Okay? So today we'll stop this as 9:30. There will be other. Today we'll go with the SS. Krishna sir will give you the tips. And then one by one daily, we'll take certain math science daily, one of the subject. Either math or science, along with that one other subject will be taken. So at least you will get the overall idea of all the things. Okay? But prepare it well. और यहाँ टाइम वेस्ट मत करना, जैसे सुबह में आ गए तो कुछ पढ़ाई करो, यहाँ बैठे मत. ओके, ऑल द बेस्ट.